हेलो जी, राम राम सभी को। मेरा नाम है गौरव, मैं बिहार पटना से एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। एंड अभी हम लोग आए थे 6 लाइन पे अपने रील शूट करने। देख सकते थे 6 लाइन के कुछ नहीं आ रहे। और हम लोगों ने बाइक में कुछ चीज़ें वो जो है चेंज करवाई थी, वो मैंने आपको दिखाया। सबसे पहले तो एग्जॉस्ट देख लो आप लोग। एकरा पॉबिक की इसकी साउंड भी अभी मैं सुनाता हूँ। एंड सेकेंड ये वाले चेंज हुआ है जो कि एडजस्टेबल है। और इधर से भी थर्ड ए वाला मैंने नहीं कराया। और बाकी के दोनों फॉग लाइट, ये तो हम लोगों ने काफ़ी टाइम पहले लगाया था। हम लोग के पास टाइम नहीं था तो हम लोग रिव्यू नहीं दे पाए थे। और ये हमारी हीरोइन है, हाय बोलो, जो कि हम लोग का शूट कंप्लीट हो चुका है। उधर मेरा 2 फ्रेंड है, वो भी साथ है। और हम लोग का शूट अभी कंप्लीट हो गया। हम लोग अभी जाएंगे वापस घर। मिलते हैं फिर किसी। आप लोग को एक दोस्त के साउंड सुनाता है, एक सेकेंड। क्लच लो, हाँ छोड़ना मत। दो रैप दो रैप दो दो दो, अच्छे से दो ना। दो और दो, फुल दो फुल। नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए टाटा कर दो सबको। मिलते हैं फिर नेक्स्ट टाइम भाई आप लोगों से। तब तक के लिए टाटा।